क्या जैसे तकलीफ थी? मुझे स्टार्टिंग में पहले कफ आता था, ओके। स्पेशली अर्ली इन द मॉर्निंग में खांसी बहुत ज़्यादा होती थी और ड्राई कफ उसमें बहुत ज़्यादा था। ओके। देन अभी 2-3 महीने से जो मेडिसिन ले रहा हूँ, इससे 5 to 10% तक ही वो बचा हुआ है ओके। एंड मोस्टली रिकवर हुआ है। ओके, ओके। शायद एलर्जी था, आई थिंक सो। ओके, ओके। सो वो ड्राई कफ स्पेशली मॉर्निंग में या फिर जब कोल्ड वेदर होता है अच्छा, तब वो ज़्यादा रहता था, तभी होता था। बट कफ और खांसी बहुत ज़्यादा थी। अभी अप्रॉक्सीमेटली 90% कम हो गया है ओके, और ओके, 5 to 10% बचा हुआ है। ओके, ओके।